तो हे व्हाट्सअप गाइस, कैसे हैं आप लोग। आज मैं अनबॉक्स करने जा रहा हूँ क्यूब ले लो की तरफ से क्यूब ले लो ड्रिफ्ट विंडमिल क्यूब। तो चलिए इसको अनबॉक्स करके देखते हैं। तो बॉक्स में हमारा बस क्यूब है एंड ये शेप शिफ्टर पजल है। इसकी टर्निंग काफ़ी अच्छी है। कॉर्नर कटिंग चेक कर लेते हैं। कॉर्नर कटिंग काफ़ी बढ़िया है, 30 डिग्री आराम से कर रहा है। कंपैरिजन करने के लिए मैंने एक नॉर्मल 3x3 पकड़ लिया है। तो रेड कलर तो इसका लाइट है एंड ग्रीन में थोड़ा सा कंपैरिजन है, क्योंकि इसके ब्लैक इंटरनल्स है इसलिए इसका कलर ज़्यादा डार्क लग रहा है। एंड इसका कलर वैसे हाल फिलहाल में तो काफ़ी अच्छा कलर है। एंड इसके अंदर ल्यूब भी डला है, आप लोग देख पा रहे होंगे तो। एंड येलो भी इसका काफ़ी सही है, वाइट भी काफ़ी सही है। तो इसको साइड में करते हैं एंड काफ़ी अच्छी टर्निंग क्या बताऊँ, ये इसको बिगाड़ना नहीं चाह रहा क्योंकि मुझे ऐसे सॉल्व करना नहीं आता है। एंड ऐसे ही और मज़ा वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब।